शहद और अदरक के टॉप 5 फायदे जो आपको जानने चाहिए। 1. शहद और अदरक मिलाकर सर्दी खांसी में तुरंत आराम मिलता है। इसे गर्म पानी के साथ लें। 2. यह मिश्रण पाचन क्रिया सुधारता है और पेट की समस्याएं कम करता है। रोजाना सुबह लें। 3. शहद और अदरक में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाते हैं। 4. यह मिश्रण त्वचा को निखारता है और प्राकृतिक ग्लो देता है। फेस मास्क के रूप में इस्तेमाल करें। 5. शहद और अदरक ऊर्जा बढ़ाते हैं और थकान दूर करते हैं। इसे रोजाना नाश्ते से पहले लें। और जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।